तो गाइज ये है फ़ोन का बॉक्स और बिना टाइम वेस्ट करते थोड़ी बहुत स्पेसिफिकेशन दे रहे कि फ़ोन की तो 6.59 इंच की डिस्प्ले देखने को मिलती है फ़ोन के अंदर आप लोगों को, और राइट देखने को मिल जाता है। सबसे पहले ऊपर की साइड में भाई एक कागजात रखे हुए हैं हमारे, बहुत ही ज़्यादा कागजात जरूरी होते हैं। और उसके अंदर हमारे को एक बम्पर केस देखने को मिलता है जो कि काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग सा है भाई, देखो क्या बढ़िया लग रहा है यार। और ये फ़ोन के ऊपर मस्त एकदम चिपक जाएगा जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया चीज़ है। तो फ़ोन नीचे रखा हुआ है भाई प्लास्टिक के अंदर, इसको फटाफट से निकाल लेते हैं। और भाई फ़ोन ओ भाई क्या लग रहा है, काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगा है। इनफैक्ट केस अप्लाई करने के बाद भी काफ़ी एलिगेंट लुक आती है फ़ोन की। और यहाँ पे RGB लाइट और एयर ट्रिगर्स का कटआउट भी दिया गया है, तो मतलब केस को भी काफ़ी सही तरीके से डिज़ाइन करा है एसएस ने। अब रेयर साइड पे इस फ़ोन में 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर मिलता है विद f1.8 अपर्चर सोनी IMX 686 कैमरा सेंसर यहाँ पे यूज़ करा है। 13 मेगापिक्सल का 125 डिग्री अल्ट्रावाइड एंगल लेंस है और 5 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर है। फ्रंट साइड पे 24 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा दिया गया है, बट कैमरा सैम्पल्स मैं आपको अभी नहीं दिखा सकता बिकॉज इसमें एक सॉफ्टवेयर अपडेट आना है, तो नेक्स्ट वीडियो में कैमरा के बारे में बात करेंगे। गाइज इस फ़ोन में 6.59 इंचेस की फुल HD प्लस 19.5:9 एस्पेक्ट रेशियो के साथ एमोलेड डिस्प्ले दी गई है और ऑलवेज ऑन का फीचर भी आपको इसमें मिल जाता है। और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मुझे इस फ़ोन का काफ़ी ज़्यादा फास्ट और काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेट लगा है। इनफैक्ट फेस अनलॉक भी काफ़ी सिक्योर है और ये भी काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। अब जो कलर कॉन्ट्रास्ट है वो काफ़ी वाइब्रेंट और बिल्कुल वेल सेचुरेटेड कलर्स देखने को मिले हैं। एमोलेड डिस्प्ले है तो आपको डीप ब्लैक्स भी देखने को मिलेंगे। सबसे बेस्ट पार्ट ये है कि 144 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट आपको इस फ़ोन में मिल जाता है और आप एडजस्ट भी कर सकते हो अपनी प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग 120 हर्ट्ज़ पे, 90 हर्ट्ज़ पे और 60 हर्ट्ज़ पे। जो स्क्रॉलिंग है मतलब इंस्टाग्राम पे फीड्स चेक करते टाइम और ओवरऑल जो एक्सपीरियंस है ना, मतलब वो डिस्प्ले का बहुत ही ज़्यादा मुझे स्मूथ लगा है। मतलब जो ट्रांजिशन इफेक्ट्स हैं वो मुझे बहुत ही इंप्रेसिव लगे हैं इस फ़ोन के। सबसे बेस्ट पार्ट ये है कि आपको इस फ़ोन में 270 हर्ट्ज़ का टच सैम्पलिंग रेट भी दिया गया है। ट्रस्ट मी गाइस, मैंने बहुत सारे फ्लैगशिप फ़ोन्स यूज़ करे हैं बट टच रिस्पॉन्स इस फ़ोन का बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। स्पेशली जब आप टाइपिंग करोगे या गेमिंग करोगे तब आप नोटिस करोगे कि टच इस फ़ोन का एक्चुअली में कितना ज़्यादा रिस्पॉन्सिव है। और टाइपिंग करते टाइम मैंने ऑब्जर्व करा कि जो वाइब्रेशन मोटर है इस फ़ोन में वो भी काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव है। गाइस इस फ़ोन में आपको ROG UI मिलता है और Android 10 मिल जाता है आउट ऑफ द बॉक्स। बेसिकली ये जो यूज़र इंटरफेस है ये काफ़ी क्लोज है स्टॉक एंड्रॉयड के और एज सच आपको कोई ब्लोटवेयर भी नहीं मिलता है। ओवरऑल परफॉर्मेंस मुझे बहुत बढ़िया लगी है इस फ़ोन की। Qualcomm Snapdragon 865 प्लस प्रोसेसर मिलता है इस फ़ोन में और आप फ़ोन को प्रेस करके एक्स मोड को भी एक्टिवेट कर सकते हो जो बेसिकली फ़ोन की परफॉर्मेंस को बूस्ट कर देता हूँ। और R2 से मैं स्कोप इन कर रहा हूँ, L1 L2 से मैं पीक राइट लेफ्ट कर रहा हूँ, जिसकी वजह से ROG 3 में 6 फिंगर गेम प्ले परफॉर्म करना बहुत ही ईजी हो गया है। मैं इस टाइम पे PUBG HD और एक्सट्रीम सेटिंग्स पे खेल रहा हूँ, बट आप चाहे तो HDR और एक्सट्रीम पे भी खेल सकते हो। ओवरऑल जो गेम प्ले है वो मतलब बहुत ही एंजॉयबल है, स्पेशली बिकॉज ऑफ ये जो एयर ट्रिगर्स हैं और फ़ोन में जो 270 हर्ट्ज़ का टच सैम्पलिंग रेट है, इसकी वजह से मतलब बहुत ही मज़ा आ रहा है ROG 3 में गेमिंग करने का। और इस फ़ोन में डुअल स्टीरियो स्पीकर्स भी दिए गए हैं, तो ओवरऑल जो गेमिंग एक्सपीरियंस है वो काफ़ी इमर्सिव लगा है मुझे। एक बार स्पीकर आउटपुट भी चेक कर लेते हैं। So fight your demons, I mean every single one. For the times they held you back and never let you see the sun. Because it's all up to you who you potentially become. And by hearing this, you've already mentally begun. I am proof you can be a better version of yourself. You just gotta put the work in and start searching in yourself. And it's not gonna be easy, but you know what you need to do. To my fellow toxic man, I believe in you.